है गाइस, तो गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। और गाइस बहुत दिन के बाद एक ब्लॉग लाया हो और बहुत ही शानदार ब्लॉग लाया हो गाइस। थोड़ा बहुत छोटा मोटा ड्रोन शॉट भी देखने को लिए मिल जाएगा। ये देखो गाइस, ये देखो मेरे पीछे। ओ भाई साहब, ये देखो गाइस। ओ भाई नीचे गिर गया था। अरे गाइस पीछे का व्यू तो देखो आप लोग यार। व्यू देखे कैसे लगा कमेंट करना गाइस। और अरे भाई, और फ्रंट कैमरा से अच्छा व्यू आएगा तो थोड़ा बहुत लिया हो, बहुत मेहनत से लिया हो गाइस। ड्रोन तो नहीं है इसलिए बहुत मेहनत से लिया हो, पेड़ पे चढ़ के, वो भी ड्रोन शॉट की तरह। तो गाइस वीडियो के एंड तक वॉच कीजिए और मिलेंगे वीडियो के एंड में। तो गाइस ये जो बम्बू है, इस बम्बू से मैं बहुत ही मेहनत से ड्रोन शॉट लिया उस पेड़ पे चढ़ के। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखना